एक गांव में एक किसान अपने बैल के साथ खेत जोत रहा था। तभी हल्की मिट्टी से एक चमकदार पंख निकला। किसान ने पंख उठाया तो आसमान से रंग बिरंगे पक्षी उतर आए। किसान जब भी पंख निकालता, खेत में पक्षी किसान के पीछे पीछे नाचने लगते। किसान की आंखों में खुशी छलक आई। लेकिन अचानक बादल गरजे और बिजली गिरते ही पंख झलकर राख हो गया। सारे पक्षी उड़ गए और खेत में सन्नाटा छा गया। फिर किसान रोने लगा, क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।